बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन। सिलसिला है शीप फार्मिंग का। तो शीप फार्मिंग में एक निहायत अहम बात करना चाहता हूँ, भेड़ों की परवरिश के बारे में। जितनी भी हामिला भेड़ें और बड़ी एडवांस्ड हालत में हैं, यानी कि बच्चा जन्म देने के करीब हैं, तो ऐसी भेड़ों को जब जन्म देने से एक हफ्ता पहले आप उनको रेवड़ से अलग करके बाड़े में रखें, बाड़े में ले आएं। और बाड़े में उनके लिए एक तो साफ सुथरा और वाफर मिकदार में पानी हर वक्त दस्तयाब होना चाहिए, नंबर 1। नंबर 2, उनके लिए जूद हजम यानी आसानी से जो हजम होने वाली खुराक वो देना शुरू कर दें। और उनको एक तो बदहजमी नहीं होनी चाहिए, दूसरा ये है कि उनको अफारा नहीं होना चाहिए, और तीसरी ये है कि उनको कब्ज़ नहीं होनी चाहिए। ये तीनों चीज़ों का ख्याल रखें। और जब उनको अलग बाड़े में रखें, लेकिन 4 या 5-6 घंटे पहले, अब बच्चा जन्म देने से 6 घंटे पहले पता होता है मालिक को कि ये बच्चा जन्म देने वाली है, बिल्कुल तैयार है, तो उस वक्त आप एक लकड़ी का छोटा सा बाड़ा बनाएं। वो कोई 5 फुट लंबा और 4 फुट चौड़ा, एक अलग से एक बाड़ा बना लें छोटा सा, वो लकड़ी का वो बना के रखें और उसके अंदर इसको शिफ्ट कर दें, और उसी के अंदर उसको ये प्रोवाइड करें। और याद रखें, इन दिनों में आखिरी हफ्ता जब आपने बाड़े में ले आना है, और ख़ास तौर पे 6 घंटे उसके अंदर, 6 घंटे पहले ही, यानी बच्चा जन्म देने के बच्चा या बच्चे जन्म देने से पहले पहले आपने वो लकड़ी का जो छोटा बाड़ा बनाया उसके अंदर उसको रखना है। और रोशनी का इंतज़ाम करना है, सारी रात को भी रोशनी होनी चाहिए, रात को, नाइट को भी और दिन को भी। और दिन को तो खैर होती है, और रात को रोशनी का इंतज़ाम ज़रूर करें, बल्ब जला के रखें। दूसरा ये है कि उसके अंदर वो आइसोलेशन में, अलहदगी में वो बच्चा जन्म दे। जब अलहदगी में बच्चा जन्म देगी और उसके साथ उसकी हेल्प करें, उसकी सफाई में। और चंद घंटे पहले आप भले उसके जो नीचे वाले पिछली टांगे हैं ना, उनसे और हवाने से थनों के ऊपर जो बाल आते हैं या ऊन है, वो ऊन सारी कुतर दें, वो काट दें। और ये ज़रूरी है, ये अमल भी आपने करना है। और इन चीज़ों का ख्याल रखेंगे, इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे बेहतरीन रिजल्ट आपको मिलेंगे। और बाकी फिर उसके बाद बताऊंगा कि नौज़ायदा बच्चे का कैसे आपने ख्याल करना है। ये उन भेड़ों के लिए जो बिल्कुल यानी बच्चा जन्म देने से के करीब हों, उनसे चंद दिन पहले। ये मेरी मारूज़ात हैं शीप फार्मिंग के सिलसिले में, और नहायत इम्पॉर्टेंट ये चीज़ें हैं। पानी और ये ख़ास इंतज़ाम करना है। और इसके बाद साफ जब आप कर लेंगे ना उनका, और फिर बाद में बताऊंगा कि बच्चे जो होते हैं उनकी सफाई, और उसको दूध पीने में भी आपने हेल्प करनी है उनको। असल में होता यूं है कि जो भेड़ें रेवड़ में बच्चे देती हैं ना, जन्म देती हैं, वो उनके बच्चे लावारिस रह जाते हैं, याद रखें। नंबर 2, भेड़ें जब वो डिलीवरी हो रही होती है उसमें मदाखलत करती हैं, डिस्टर्ब करती हैं उसको। इसलिए मैंने कहा कि आइसोलेशन में इसको बाड़े में रखना है। बाड़े में फिर ये लकड़ी का 5 फुट बाई 4 फुट का अलग से बना के रखें। ये बहुत ज़बरदस्त है, ज़रूरी चीज़ें हैं। और नहीं तो एक तो लावारिस बच्चा हो जाता है बच्चा जो भी जन्म दे, और फिर यह कि वो बहुत बाज़ औक़ात तो भेड़ों के कदमों के नीचे, पैरों के नीचे आके बच्चे मर जाते हैं।
تو یہ نقصان کس کا ہوا؟ مالک کا نقصان ہوا، اور بھیڑ کا بھی نقصان ہوا، مالک کا بھی نقصان ہوا۔ تو میری جان یہ خیال رکھنا بہت ضروری ہے، اس لیے یہ میں چھوٹے چھوٹے پروگرام کر رہا ہوں تاکہ بھیڑ بکریاں بھیڑیں پالنے والے حضرات، چونکہ شیپ فارمنگ پہ میں مکمل یہ دو اصحاب ہیں، دونوں کا جو ڈیمانڈ تھی، ایک اٹک سے اور دوسری تھرپارکر سے، سندھ سے۔ تو اور بھی بہت سارے لوگ ہوں گے جن کو بھیڑیں پالنے میں، شیپ فارمنگ میں دلچسپی ہے، اور ان کے لیے یہ معلومات مفید ہوں گی۔ پلیز کامنٹس میں ضرور لکھا کریں کہ اگر آپ کو یہ اچھا پروگرام لگا ہے تو آپ اس کو شیئر بھی کر سکتے ہیں، لوگوں کے ساتھ شیئر کریں، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میری معلومات، میری ٹیکنالوجیز یہ ٹرانسفر ہونی چاہیے۔ دس از واٹ آئی ایم ڈوئنگ، میں یہی خدمت کر رہا ہوں آپ لوگوں کی۔ آپ پلیز کامنٹ ضرور لکھنا ہے، اگر کوئی سوال رہ گیا ہو تو آپ ضرور پوچھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور دیکھتے جائیں پروگرامز، انشاءاللہ سارے پہلوؤں پر روشنی ڈالوں گا میں۔ اس پروگرام کا اختتام اس حدیث مبارک پر کر رہا ہوں۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ کے نزدیک خبیث ترین دو میاں بیوی ہوں گے جو خلوت اختیار کریں، پھر ان میں سے کوئی ایک دوسرے کی راز بات لوگوں میں ظاہر کرے۔ یہ میں صحیح مسلم سے کوٹ کر رہا ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ فی امان اللہ۔ پاکستان، ہندوستان اور بنگلہ دیش سے کالز جمعہ کے سوا روزانہ صبح 11 سے دوپہر 1 بجے تک لی جائیں گی، اور یورپ اور بیرون ممالک سے کالز شام 4 بجے سے 5 بجے تک لی جائیں گی۔ ان اوقات پر 03335121 879 پہ ڈاکٹر اشرف صاحبزادہ سے رابطہ کریں۔ شکریہ۔